हाय फ्रेंड, ए टू जेड हेल्थ नॉलेज में आपका स्वागत है। और आज मैं बात करने वाला हूँ हमराज कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, हमराज कंपनी काफ़ी पुरानी कंपनी है जो कि आयुर्वेदिक दवा बनाने वाली कंपनी है और ये काफ़ी अच्छी और मशहूर कंपनी है और इसी का बनाया हुआ ये कफ सिरप है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल ए टू जेड हेल्थ नॉलेज सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की ताज़ा अपडेट आपको मिलती रहे। और दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि स्किप करने का ये नुकसान होता है कि आपको पूरी तरह से जानकारी नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से आप पूरा फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं। तो देर न करते हुए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। दोस्तों, जिन लोगों को पुराने से पुराना कफ रहता है, नज़ला रहता है, खांसी रहती है या गले की खराश रहती है तो उसके लिए बहुत ही असरदार और अचूक दवा है, बहुत ही रामबाण है और बहुत ही जल्दी काम करती है। ये आपके बलगम को साफ़ करती है, खांसी को, जो खांसी होती है उसमें बहुत जल्दी आराम लेकर आती है और ज़ुकाम भी ठीक करती है। दोस्तों, देख लेते हैं एक बार इसको खोल के। देखिए, इस तरह से ये होता है। देखिए, इस पे लिखा हुआ भी है हमराज कफ सिरप। ये इस पे डोसेज लिखी हुई हैं, आप देख सकते हैं। बैच नंबर इसमें पड़ा हुआ है, रजिस्टर्ड कंपनी है, सेफ है, आयुर्वेदिक कंपनी है, ये देख सकते हैं आप। देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है आयुर्वेदिक मेडिसिन क्विक रिलीफ, यानी बहुत जल्दी काम करती है। आपकी खांसी में, नज़ले में, ज़ुकाम में बहुत जल्दी रिजल्ट आता है। इसका रिजल्ट विद इन 2 से 3 मिनट में इसको पीने के बाद आपकी खांसी बहुत हल्की हो जाती है, मतलब जो है आराम मिल जाता है और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आया। काफ़ी लोगों ने जो है ये यूज़ किया है, यूज़ करने के बाद बहुत अच्छा इसका जो है रिज़ल्ट आया है वो बताया है। दोस्तों, इसके कंटेंट की बात करूं तो ये कंटेंट लिखा हुआ है, ये एक रजिस्टर्ड कंपनी है और 100 ml इसमें आती है ये मेडिसिन। कंटेंट ये लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। इस पर नाम भी लिखा हुआ है हमराज कफ सिरप। आयुर्वेदिक मेडिसिन है, सेफ़ है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और अगर इसकी MRP की बात करूं तो 65 रुपीज़ है, 65 रुपये इसके जो है कॉस्ट है। डोसेस की बात करूं तो देखिए, इसकी डोसेज जो होती है वो ये होती है कि 1 से 2 चम्मच आपको खाना खाने के बाद सुबह शाम लेनी होती है। और जो छोटे बच्चे हैं वो आधा चम्मच यूज़ करें। गुनगुने पानी से लें तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आता है इसका। ये देखिए, इस पर लिखा हुआ भी है, कस्टमर केयर नंबर लिखा हुआ है। आप इससे अगर कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं इसके बारे में अगर पूछना है। ये मेरठ की कंपनी है और इसके बारे में अगर कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो मेरे भी नंबर पे आप जो है पूछ सकते हैं, नॉलेज ले सकते हैं, कुछ भी पूछना चाहते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिख सकते हैं। और अगर मंगाना चाहते हैं तो भी आप मुझे जो है लिख सकते हैं या आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, देर न करते हुए आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कीजिए। एक लाइक तो बनता है क्योंकि हम लोग बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाते हैं और आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आप अगर लाइक करते हैं या शेयर करते हैं तो हमारा हौसला बढ़ता है। जिन लोगों को इस वीडियो की ज़रूरत है, जो लोग परेशान हैं खांसी से, ज़ुकाम से, नज़ले से, उन लोगों तक ये शेयर कीजिए, एक अच्छा काम है। तो दोस्तों, फिर मिलता हूँ एक नए और अच्छे बेनिफिशियल वीडियो के साथ। और आप अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। जय हिंद।